हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप सो अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप लोग आसानी से कैसे अपने रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं या अपना यहाँ यूट्यूब पर अभी बहुत वायरल हो रहा है। तो इसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर पर, मतलब नहीं तो मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, दे दूंगा आपका लिंक। थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको। प्ले स्टोर पर जाओगे आप लोग इसी तरह की और सर्च करोगे रोमांटिक रिंगटोन्स, इसी तरह के आपको ये आ पाएगा आपके सामने। इसको इंस्टॉल कर दोगे। मेरा इंस्टॉल एप्लीकेशन में आपका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इसको ओपन करोगे आप लोग। इस तरह का इंटरफेस आएगा आप सामने। रिंगटोन्स यहाँ पर क्लिक करो तो इस तरह के इंटरफेस आएगा दोस्तों आपके सामने। यहाँ पर आप लोग सुन सकते हो जो भी अच्छा लगे आपको। इसके ऊपर दोबारा से क्लिक करना है आपको। यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक करना है। अलार्म का नोटिफिकेशन, कॉन्टैक्ट, ये सब रख सकते हो आप रिंगटोन इस अंक को। यहाँ पर रिंगटोन ऊपर क्लिक करता हूँ तो हो गया, रिंगटोन सेट हो गया मेरा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है इस चैनल पर।